दोस्तों आज एक कंप्लेंट पे आया हूँ। ये डाइकिन का डक्टेबल मशीन है, 80 का मशीन है। तो देखिए इसमें कस्टमर का कहना है कि इसमें आवाज़ बहुत होता है और कूलिंग भी नहीं हो रहा है। तो देखिए इसका फ़िल्टर देखिए पूरा चौक है, तो कैसे कूलिंग करेगा। इसके अंदर ये आवाज़ हो रहा है तो ये रिटर्न नहीं मिल रहा है, तो इसकी वजह से ये मोटर भी जल सकता है। तो काम छोटा है लेकिन समस्या बहुत बड़ा है। तो ऐसी इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे चैनल पर विज़िट करिए, और भी अच्छा कंटेंट मिलते रहेगा। तो देखिए अभी स्मूथ चल रहा है, ये कोई आवाज़ नहीं है। तो फिल्टर की वजह से देखिए कैसे हो रहा था आवाज़।